क्या आप जानते हैं कि हमारी पृथ्वी का 80% से ज्यादा हिस्सा अब भी रहस्यों से भरा हुआ है, वो भी समुद्र की गहराइयों में। एक समुद्र की गहराई में मिडनाइट जोन होती है। यहाँ इतनी गहरी अंधकार होती है कि सूरज की रोशनी बिल्कुल नहीं पहुँचती। यहाँ रहने वाले जीव खुद अपनी रोशनी बायोल्यूमिनेंस पैदा करते हैं। डीप ओशन में अंडर वाटर लेक्स और रिवर्स मौजूद हैं। हाँ, सही सुना आपने। समुद्र के अंदर भी झीलें और नदियां होती हैं जिनका पानी आसपास के पानी से अलग और ज्यादा खारा होता है। ये देखने में बिल्कुल किसी दूसरी दुनिया जैसे लगते हैं। कमेंट करें आपको इनमें से कौन सा फैक्ट सबसे ज्यादा शॉकिंग लगा। ऐसे और अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फॉलो जरूर करें।